Hello students, myself Rakesh Mishra. In previous video lecture, you have learned the different kinds of chromosomal disorders. This is all about matter of class 12, chapter 5, principle of inheritance and variations. In previous video lecture, you have learned the different kinds of syndromes. And before that video, the different kinds of human genetic disorders related to the genes abnormalities, you have learned the many kinds of disease like color blindness, hemophilia, sickle cell anemia, cystic fibrosis, thalassemia, phenylketonuria, so many diseases. If we can categorize the disease in basic two categories, then we will find that some disease and the genes, the faulty genes of the disease located on sex chromosomes, some of the disease, the faulty genes located on the autosome. So on this basis, the genetic disorders due to the genes abnormalities may related with the autosomes or sex chromosomes. Autosomes in male and females are normal and equal. Chromosome number 1 to 22 pairs are autosomes. But the last pair of chromosomes in male is XY and female is XX. That is totally different. So some genes of some defected genes of parents located either X chromosome or Y chromosomes. So sex chromosomal disorders may be X linked or Y linked. In this way, we have different problems. First of all, we need to represent the chromosome X or Y type and the disease type, hemophilia for H, sickle cell anemia for S, the color blindness for C. There was so problems appeared at the time of genetic configuration. In order to overcome that problems, very specific terms and very specific diagrammatic representation are there in your syllabus, that is known as pedigree analysis. So our topic is pedigree analysis. Keep in mind, what is basically the pedigree analysis? What are their purpose? Let's see. First of all, we need to define the pedigree analysis. The analytical study, and diagrammatic representation of various genetic traits in human population called pedigree analysis. In examination, several questions regarding pedigree analysis may ask. There may be a problem related to advantage of pedigree analysis. What should be the expected advantage? What will be the role of pedigree analysis in the study of human genetic abnormalities? There may be asked. As we all know, it is very easy to recognize the genders and recognize the genetic abnormalities in plants population because they are non-locomotive, they cannot locomote, they cannot move different places. So in the single place, you can possibly to study the different kinds of genetic abnormalities in plants population. In the single generation or different generation. But suppose that a parent may have the possibility to spread the color blind gene in next generation. That is, one parent is carrier and other parent is normal. And you are having your clue, that is 100% clue that one of the any parents is carrier while other parent is normal. And it is possible to 100% chance of the next population will be affected. Suppose that for certain reason the male
after getting job move into the America while female remain in India. And in India the female move from UP to Kolkata. Then you don't have money to spread over the different kinds of study into first to the parents of male parent to the America and second to the Kolkata. Then there is the total wasteful process. There will be a total wasteful process. In order to overcome that problems, in order to overcome that kinds of complex phenomenon, there is a need of pedigree analysis. कोई parents है affected है color blind से hemophilia से, उसकी आप स्टडी करने जा रहे हैं. पेरेंट्स निकल गया अमेरिका, एक पेरेंट्स निकल गया लंदन. अब आप क्या करेंगे? लंदन जाएंगे आपका पैसा, अमेरिका जाएंगे आपका पैसा, स्टडी नहीं हो पाई. आपके पास एक एनालिसिस है, एक एनालिटिकल भी हो, दोनों का रिकॉर्ड नोट कर लिया, आगे के जनरेशन में एक्सपेक्टेड आप पता कर सकते हैं. तो ये पहला एडवांटेज है. विद द हेल्प ऑफ पेडिग्री एनालिसिस वी आर एबल टू नो द पॉसिबल जीनोटाइप एंड पॉसिबल फिनोटाइप ऑफ नेक्स्ट जनरेशन आफ्टर गेटिंग द एनालिसिस ऑफ पेरेंट्स बाई द डिफरेंट काइंड्स ऑफ पेडिग्री पैटर्न्स और पेडिग्री चार्ट. वी आर एबल टू फाइंड आउट द फॉल्टी जीन्स इन ह्यूमन पॉपुलेशन, द प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्सप्रेशन इन नेक्स्ट जनरेशन एंड ऑल्सो हेल्प टू एलिमिनेट. पेडिग्री ऑल्सो हेल्प टू एलिमिनेट द फॉल्टी जीन्स एंड डिफेक्टेड जीन्स फ्रॉम ह्यूमन पॉपुलेशन. That is the total advantage of pedigree analysis. Now back to the symbols of pedigree. As I told you that for the general representation of the different kinds of diseases, you may have the gender for X chromosome or Y chromosomes along with the genetic symbols. For color blindness, C for example, you have to write X power C for the representation of affected color blind. Or X power S for the affected hemophilia. If sickle cell anemia, HBS, HBS. It means these are the total wasteful process. But with the help of pedigree analysis, through a single diagram, through a single symbol, we are able to know whatever the exact data for the individual of human population. Let's see. First of all, you need to write the symbols of pedigree chart. Symbols of pedigree chart. Here, the rectangular box is represent the male and circle represent the female. This is the normal male and this one is the normal female. Thus, rectangular box having shaded area affected male. अब यहां पर देखिए इसका क्या मतलब हुआ? Affected male में कोई भी बीमारी हम रिप्रेजेंट करा सकते हैं, ठीक है? जिसकी स्टडी करने जाएंगे उसका डेटा आपके पास हो जाएगा. तो अफेक्टेड मेल क्या हो सकता है? ये कलर ब्लाइंडनेस हो सकता है, हीमोफीलिया हो सकता है, सिकल सेल एनीमिया हो सकता है, कुछ भी हो सकता है. अफेक्टेड मतलब ये जेनेटिक डिजीज है, इसको बीमारी है, ठीक है? और ऐसे ही अगर हम इसको सर्कल करके सेट कर दे रहे हैं तो क्या हो जाएगा? अफेक्टेड फीमेल. कभी कभी ऐसा सिंबल्स आ जाते हैं, इस तरह के सिंबल आ जाएंगे. तो अनडिफाइंड जेंडर, अनडिफाइंड जेंडर. और अगर ऐसा सिंबल आ जाएगा, अनडिफाइंड अफेक्टेड जेंडर. यानी कि अगर आपको एक्सपेक्टेड जेंडर ना पता हो लेकिन ये पता हो कि आगे आने वाली जनरेशन को कोई बीमारी होगी कि नहीं होगी, ये रिप्रेजेंट करते हैं. तो ये हो गया पेडिग्री एनालिसिस. अब हमको कौन कौन सी बीमारी पढ़नी है, अभी क्रॉस के बारे में समझा रहा हूं. देखो नॉर्मली ये क्या है, इसको रिप्रेजेंट करेंगे नॉर्मल मेटिंग. क्या बोलेंगे? नॉर्मल मेटिंग बिटवीन मेल एंड फीमेल. और अगर ऐसे हैं, ये क्या है? मेटिंग बिटवीन अफेक्टेड पेरेंट्स. और अगर इस तरह से है, डबल डंडा लगा के इस तरह से है, तो यहां पे डबल डंडा का मतलब ये होता है कि कंसेग्यूनियस मेटिंग, कंसेग्यूनियस मेटिंग.
इसका मतलब क्या हुआ, मेटिंग बिटवीन रिलेटिव्स। अब यहां पे मेटिंग बिटवीन रिलेटिव्स का मतलब क्या हो गया कि इफ अ पेरेंट्स सपोज दैट आपकी शादी या आपका जो प्रॉब्लम्स है, आपका जो शादी हो रही है वो कहाँ हो रही है, आप ही की किसी रिलेशन में हो रही है। आपकी शादी कहाँ हो रही है, आप ही की किसी रिलेशन में हो रही है। तो इस तरह के रिप्रेजेंटेशन में अगर आपकी शादी या किसी की शादी, आपके घर में किसी की शादी, चाचा की या भैया की, कहीं ऐसी जगह पर जिसका आपके खानदान से आपके रिश्ते से कोई मतलब नहीं है, तो हम क्या लिखते हैं, हम इस तरह की मीटिंग रिप्रेजेंट कराते हैं। अब आपको पेडिग्री एनालिसिस में मैं छोटा सा तरीका बता दे रहा हूँ कि आप जान जाएंगे कि एग्जाम में किस लेवल के पेडिग्री एनालिसिस पूछता है। एक्चुअली क्या होता है ना, देखो जब तक आपके पास डेटा ना हो तब तक ये कंफर्म नहीं होता है कि कौन सी पेडिग्री किस डिजीज के लिए, ठीक है। अगर हम पेडिग्री एनालिसिस की बात करें, डिजीज की पहले हम बात कर लें कि कितने टाइप के डिजीज होते हैं और पेडिग्री किस तरह का पूछ सकता है, ठीक है। जैसे मान लो कि आपके पास पेरेंट्स दे दे, जैसे फॉर एग्जांपल इस तरह से दे दे, ये कंडीशन दे दे और इसमें एक आपको शेड कर दे, ऐसे शेड कर दे, तो इससे क्या मिल रहा है आइडिया आपको, किस तरह का आइडिया मिल रहा है। बेसिकली ये हो गए पेरेंट्स और ये हो गए इसके ऑफस्प्रिंग फर्स्ट जनरेशन। इसके बाद अगर सेकेंड जनरेशन अवेलेबल है तो अभी देखिए ये फीमेल है, ये मेल है, ठीक है। ये क्या है, डॉटर है, सन है, सन है, डॉटर है, ये अफेक्टेड डॉटर है, नॉर्मल पेरेंट्स है। अभी बताओ कौन सी डिजीज है, किस टाइप की डिजीज है, प्रॉब्लम आ रही है। अभी मैं एक ट्रिक दे रहा हूं छोटा सा, उससे आप जो है एकदम 100% जो है आइडिया आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी हम आते हैं, एक चीज आपको बता दें, सबसे पहले डिजीज, अगर हम जेनेटिक डिसऑर्डर्स की लिस्ट बना लें, ऐसे हम जेनेटिक डिसऑर्डर्स की अगर हम लिस्ट बना लें, जेनेटिक डिसऑर्डर्स की अगर हम लिस्ट बना लें ऐसे, तो इसमें हमको मालूम चलेगा कि जेनेटिक डिसऑर्डर्स या तो ऑटोसोमल होते हैं, कौन से जेनेटिक डिसऑर्डर, जो जीन से रिलेटेड होते हैं, फॉल्टी जीन्स की वजह से होते हैं, या तो ऑटोसोमल होते हैं या फिर सेक्स क्रोमोसोमल होते हैं। अब ऑटोसोमल में तो आपके मिल जाएंगे डोमिनेंट रिसेसिव। बस फोकस करते रहिए, अभी मैं आपको आसानी से ट्रिक बता दूंगा, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। सेक्स क्रोमोसोम दो तरह के होते हैं, एक्स एंड वाई, ठीक है। ये सेक्स क्रोमोसोम होते हैं, एक्स होता है या फिर वाई होता है। ह्यूमन बींग मेल में एक्स वाई क्रोमोसोम है और फीमेल में एक्स एक्स होता है, ठीक है। तो डिजीज सेक्स क्रोमोसोम में जो फॉल्टी जीन्स होता है पेरेंट्स का, वो या तो एक्स के साथ होता है या फिर वाई के साथ होता है, ठीक है। तो एक्स लिंक्ड इस टाइप में क्या होगा, या तो एक्स लिंक्ड होगा या फिर क्या होगा, वाई लिंक्ड होगा, ठीक है। अब फिर एक्स लिंक्ड में एक्स लिंक्ड या तो डोमिनेट होगा या फिर एक्स लिंक्ड क्या होगा, रिसेसिव होगा। सिमिलरली वाई में वाई लिंक डोमिनेट होगा और वाई लिंक रिसेसिव होगा, वाई लिंक डोमिनेट एंड वाई लिंक रिसेसिव। अब कुछ एग्जांपल मैं आपको बता दूं, ऑटोसोमल डोमिनेंट मायोटिक डिस्ट्रॉफी, ठीक है, PHY। ऑटोसोमल रिसेसिव सिकल सेल एनीमिया, फेनिल कीटोन्यूरिया, थैलेसेमिया, सिस्टिक फाइब्रोसिस, ये सब ऑटोसोमल रिसेसिव, ठीक है। अभी सबका मैं कैरेक्टरिस्टिक बता दे रहा हूं। एक्स लिंक डोमिनेंट्स का एग्जांपल लिख लीजिए आप, फ्रेगाइल एक्स सिंड्रोम, और एक्स लिंक्ड रिसेसिव में कलर ब्लाइंडनेस एंड हीमोफीलिया, वाई लिंक डिसऑर्डर्स रेयर होते हैं। आपके सिलेबस में सिर्फ आपको किस पे फोकस करने ध्यान दें, आपके सिलेबस में क्या है, ऑटोसोमल डोमिनेंट, ऑटोसोमल रिसेसिव और एक्स लिंक्ड रिसेसिव, यानी सेक्स लिंक्ड में से एक्स लिंक्ड रिसेसिव, यही होता है, ठीक है। अब अगर कोई डिजीज ऑटोसोमल है, यहां पे देखिए
कोई भी डिजीज ऑटोसोमल है तो क्या होगा, मेल एंड फीमेल बोथ मे अफेक्टेड, यानी अगले जनरेशन में मेल और फीमेल कोई भी अफेक्टेड हो सकता है। अब आते हैं ऑटोसोमल चाहे डोमिनेट हो चाहे रिसेसिव, मेल एंड फीमेल अगले जनरेशन में कोई भी अफेक्ट हो सकता है। सेक्स लिंक्ड में एक्स लिंक्ड अगर रिसेसिव है, एक्स लिंक्ड अगर रिसेसिव डिसऑर्डर है, क्या मैंने बोला कि ऑटोसोमल डोमिनेट ये सिलेबस में नहीं, अब जब सिलेबस में उसको मैं हटा दे रहा हूं, जो सिलेबस में नहीं उसको मैं क्या कर रहा हूं हटा दे रहा हूं, ठीक है, उसकी मैं बात ही नहीं कर रहा हूं। फिर इस टाइप के डिजीज को आपको जानना और समझना है, यही आपके सिलेबस में है, 1, 2 and 3 कौन कौन है, ऑटोसोमल डोमिनेट, ऑटोसोमल रिसेसिव, सेक्स लिंक्ड रिसेसिव। पहचान क्या है, मैंने क्या बोला, ऑटोसोमल डिजीज चाहे डोमिनेट हो चाहे रिसेसिव, मेल भी अफेक्ट हो सकता है फीमेल भी अफेक्ट हो सकता है, क्लियर है। सेक्स क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स में एक्स लिंक्ड अगर रिसेसिव है, ठीक है, तो ये क्या होगा, मोर मेल अफेक्टेड इन जनरेशन, पेडिग्री चार्ट में सबसे ज्यादा मेल मेल अफेक्टेड होगा, ठीक है, फ्रॉम नॉर्मल कपल इफ एबनॉर्मल इफ अफेक्टेड चाइल्ड बॉर्न देन द जेंडर ऑफ चाइल्ड इज मेल, देन द जेंडर ऑफ चाइल्ड ऑलवेज बी मेल, ठीक है, यानी कि नॉर्मल कपल से एबनॉर्मल चाइल्ड हमेशा रिसेसिव के कैरेक्टर्स में होंगे, किसमें, ऑटोसोमल रिसेसिव में भी क्या होगा, नॉर्मल कपल से कोई चाइल्ड अफेक्टेड हो सकता है, कोई भी चाइल्ड अफेक्टेड हो सकता है, यानी चारों नहीं कोई भी एक चाइल्ड अफेक्टेड हो सकता है। और एक्स लिंक्ड रिसेसिव में भी नॉर्मल कपल है, कपल को कोई बीमारी नहीं, बच्चे को एक बीमारी दिख जाएगी, ठीक है, बच्चे को बीमारी दिख जाएगी। अब यहां पे सवाल ये उठता है कि कैसे पहचानेंगे, क्योंकि नॉर्मल कपल से अफेक्टेड बच्चा ऑटोसोमल रिसेसिव में भी होता है और एक्स लिंक्ड रिसेसिव में भी होता है, ठीक है, अगर वो ऑटोसोमल डोमिनेंट है तो नॉर्मल कपल से एबनॉर्मल बच्चा हो ही नहीं सकता, बच्चे अगर अफेक्टेड है, कोई बीमारी है जैसे मायोटिक डिस्ट्रॉफी है बच्चे को, तो पेरेंट्स में जिस किसी भी पेरेंट से बीमारी आई उस पेरेंट्स में भी वो बीमारी के सिम्टम्स दिखेंगे, वो पेरेंट्स मेल भी हो सकता है फीमेल भी हो सकता है। इस चीज पे आपको फोकस, तीन ही पे फोकस करना है, ऑटोसोमल डोमिनेंट, ऑटोसोमल रिसेसिव, एक्स लिंक्ड रिसेसिव, ठीक है। तो इसका पहचान कैसे है, जैसे अभी आपको पूछा जाए यहां पे दो सिचुएशन मैं दे रहा हूं, यहां पे दो मैं सिचुएशन दे रहा हूं, इसमें से ये पहचानना है कि कौन, लिसन, कौन जो है ऑटोसोमल डोमिनेंट है, तो ये ऑटोसोमल डोमिनेंट नहीं होगा। रीजन क्या है, क्योंकि इसकी कहानी ये है कि पेरेंट्स मस्ट बी अफेक्टेड इफ बॉर्न अफेक्टेड चाइल्ड, अगर पेरेंट्स अफेक्टेड चाइल्ड बॉर्न करा तो खुद को अफेक्ट होना पड़ेगा, ये आप दिमाग में रख लीजिए, ठीक है। तो पेरेंट्स, नॉर्मल पेरेंट्स से एबनॉर्मल चाइल्ड ऑटोसोमल डोमिनेंट में नहीं पैदा होते हैं, ठीक है, और ऑटोसोमल रिसेसिव में नॉर्मल से एबनॉर्मल चाइल्ड पैदा हो जाता है, वो मेल भी हो सकता है फीमेल भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, ठीक है। एक ट्रिक है, नोट कर लीजिए, अभी मैं आपको ट्रिक बता रहा हूं, ट्रिक लिखवा दे रहा हूं, नोट कर लीजिए। तीन ट्रिक आपको नोट करना है, पहले तो आपको ऑटोसोमल डोमिनेंट के केस का ट्रिक नोट करना है, ऑटोसोमल डोमिनेंट
ऑटोसोमल डोमिनेंट, ट्रिक नोट कर लीजिए, पेरेंट्स शुड अफेक्टेड, पेरेंट शुड अफेक्टेड इफ चाइल्ड इज अफेक्टेड। ठीक है, अगर चाइल्ड कोई अफेक्टेड हो तो पेरेंट्स का अफेक्टेड होना जरूरी है, पहचान ही है। एग्जाम्पल मैंने बता दिया, द अफेक्टेड चाइल्ड हैज नो श्योर जेंडर, श्योर जेंडर। अफेक्टेड चाइल्ड का जेंडर श्योर नहीं है, यानी कि उसका जेंडर मेल भी हो सकता है, मे बी मेल और फीमेल। ठीक है, एग्जाम्पल आपकी डिग्री अगर आपको ऐसे मिलता है एग्जाम में, इस तरह की भी डिग्री कोई आती है, इस तरह का भी डिग्री अगर आपको मिल जाता है ऑटोसोमल डोमिनेंट, तो आप आसानी से पहचान जाइएगा। ठीक है, अभी देखो इसमें अफेक्टेड पेरेंट्स है, बच्चा मेल है, अगले जनरेशन में मेल अफेक्टेड है, अफेक्टेड पेरेंट है, लेकिन यहां फीमेल अफेक्टेड है, जेंडर भी डिसाइड नहीं, पेरेंट्स भी अफेक्टेड है, ऑटोसोमल डोमिनेंट। फटाफट से मार दीजिए, कोई प्रॉब्लम की कमेंट बॉक्स में कर दीजिए। ठीक है, अब आते हैं ऑटोसोमल रिसेसिव, ऑटोसोमल रिसेसिव सेकेंड पीस, ऑटोसोमल रिसेसिव। इसमें क्या होगा, नॉर्मल कपल मे एबल टू बॉर्न, एबनॉर्मल चाइल्ड। यानी कि इसमें नॉर्मल कपल एबनॉर्मल चाइल्ड को बॉर्न कर सकता है, यानी कि अगर कोई नॉर्मल कपल है तो उससे अफेक्टेड जो है चाइल्ड पैदा हो सकता है, स्टूडेंट से अफेक्टेड चाइल्ड पैदा हो सकता है। ठीक है, नॉर्मल उसमें मेल और फीमेल दोनों अफेक्टेड होते हैं, मेल और फीमेल कोई भी अफेक्ट हो सकता है अगले जनरेशन में, यानी कि नॉर्मल कपल है तो उसमें मेल और फीमेल कोई भी कैरियर का काम कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल इसमें एक और पॉइंट लिख दीजिए, जेंडर ऑल्सो नॉट डिसाइडेड, दैट इज मे बी फीमेल और मेल, जेंडर कोई भी हो सकता है, मेल भी हो सकता है और फीमेल भी हो सकता है। इससे आपकी डिग्री कैसे जाएगा, ये जा सकता है, इस तरह से भी डिग्री जा सकता है। अब यहां पे देखो पेरेंट्स क्या है, नॉर्मल है, इसमें मेल जो है अफेक्टेड है F1 में, और यहां पे फीमेल अफेक्टेड है F2 में। जो फीमेल अफेक्टेड है इस पेरेंट से आ रहा है, ये दोनों नॉर्मल है, ये चाइल्ड इस पेरेंट से आ रहा है, ये दोनों नॉर्मल है। इसका मतलब आसानी से ऐसे अगर कंडीशन में आ जाए, F1 में मेल, F2 में फीमेल, फिर मेल, फिर फीमेल, या फिर कुछ फीमेल कुछ मेल, तो आप तुरंत पकड़ लीजिए ऑटोसोमल रिसेसिव। कैसा कंडीशन है, कंडीशन चेक करना है पहले, पेरेंट्स चेक करना, पेरेंट्स नॉर्मल है तभी ऑटोसोमल रिसेसिव होगा। ठीक है, अब तीसरा डिजीज मैं बता रहा हूं, थर्ड जो है एक्स लिंक्ड रिसेसिव, एग्जांपल मैं पहले बताया था, थर्ड क्या है, एक्स लिंक्ड रिसेसिव। अब एक्स लिंक्ड रिसेसिव को कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, ये देख लीजिए, लास्ट है, क्या होगा, नॉर्मल कपल मे बॉर्न अफेक्टेड चाइल्ड। एग्जाम्पल तीनों डिजीज का मैंने बता दिया था, बायोटिक डिस्ट्रॉफी, सिकल सेल एनीमिया, फेनिल केटोन बहुत सारा है, और एक्स लिंक्ड रिसेसिव में कलर ब्लाइंडनेस, सिनोफिलिया। ठीक है, नॉर्मल कपल से एब नॉर्मल यानी अफेक्टेड चाइल्ड इसमें भी हो सकते हैं। इन F1 ओनली मेल, मोर मेल इन जनरेशन, मोर मेल इन जनरेशन, यानी अगर पेरेंट्स कोई अफेक्टेड है, बच्चा अफेक्टेड होगा, और उससे आगे आने वाले जनरेशन को काउंट करेंगे, सबसे ज्यादा मेल अफेक्टेड होगा, फीमेल कम अफेक्टेड होगी। और पेरेंट्स अगर नॉर्मल है, अगर बच्चा कोई अफेक्टेड है, तो जो पेरेंट्स है वो नॉर्मल से जो अफेक्टेड बच्चा पैदा करेगा वो
एब्सोल्युटली क्या होगा, मेल होगा। इसका जनरेशन कैसे बनेगा इसको भी आप चेक कर लीजिए। इस तरह से पिडिग्री आपको देखने को मिल सकती है। यहां पे देखिए F1 में कोई पेरेंट्स अफेक्टेड नहीं है, लेकिन इसका एक बच्चा F1 में नहीं बल्कि P1 में पेरेंट्स इसमें कोई अफेक्टेड नहीं है। नॉर्मल पेरेंट्स से चार बच्चे हैं, 1, 2, 3, 4, ये तो बाप से जुड़ रहा है, ठीक है, यानी ये इनके दामाद है, ये बेटी है, दामाद है, ठीक है। तो ये बाप से, ये देखो ये इसका बच्चा है अफेक्टेड है, बाकी तीन नॉर्मल ही अफेक्टेड है। ये अफेक्टेड क्या है, मेल है। अब यहां पे देखो इसमें F2 में एक अफेक्टेड है, ये भी क्या है, मेल है, ठीक है, F2 में अफेक्टेड है वो भी मेल है। ये इसका भी जो पेरेंट्स है वो नॉर्मल है, तो ये नॉर्मल पेरेंट्स है मेल अफेक्टेड, नॉर्मल पेरेंट से मेल अफेक्टेड एब्सोल्युटली एक्सलेंट रिसेसिव। एग्जांपल कलर ब्लाइंडनेस, हीमोफिलिया। आई होप आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। इससे रिलेटेड आप पे डिग्री की प्रैक्टिस करिएगा, क्वेश्चन अगर आपके पास है तो आप व्हाट्सएप पे सीधे आप डिग्री का फोटो भेज सकते हैं, वहां से मैं कंफर्म कर दूंगा कौन सी डिजीज है। एग्जाम में इसका डिजीज का टाइप ऐसे पे डिग्री दे देगा, पूछेगा कि गैप द डिजीज टाइप, तो लिखेंगे द डिजीज टाइप इज एक्स लिंक्ड रिसेसिव, ठीक है, एंड द एग्जाम्पल इज हीमोफीलिया एंड कलर ब्लाइंडनेस। थैंक यू।